जिन हरी पत्तियों को आप पूरी जिंदगी देखते आए हैं वे सिर्फ हरी नहीं होती। सुनने में अजीब लगता है लेकिन यह सच है। हर हरी पत्ती के अंदर पीले और नारंगी रंग पहले से छिपे होते हैं। गर्मियों में हरा क्लोरोफिल उन रंगों को ढक देता है। जैसे ही पतझड़ आता है क्लोरोफिल खत्म होने लगता है और पत्तियों के छिपे हुए रंग दिखाई देने लगते हैं। यानी प्रकृति पत्तियों को नया रंग नहीं देती बल्कि उनका असली रंग सामने ले आती है। फैक्टोरा वर्ल्ड को फॉलो करें और हर दिन दुनिया के नए अजूबों को जानिए।